हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। मैं आपको आज पहले वीडियो बनाया वो कैसा लगा वो बताना। और मैं अभी नया वीडियो बना रहा हूँ, तो वो वीडियो है सायरप के बारे में बताऊँगा। अभी बरसात के दिन आ गए हैं तो सर्दी खांसी ज़्यादा होगी, तो इसके बारे में बताऊँगा मैं। क्योंकि अभी सीजन ही चलेगा, थोड़े दिन बाद ज़्यादा सर्दी पानी में गीले हो जाएंगे तो सर्दी खांसी ज़्यादा होगी। तो सायरप कौन सी लेना चाहिए करके तो बताता हूँ मैं अभी। सायरप कौन सी है और क्या कैसी लेनी है। तो सायरप का नाम है आस्थाकाइन डीएक्स। ये है आस्थाकाइन डीएक्स। ये इसके एक्सपायरी डेट देखना है, ये तो थोड़ी पुरानी है, तो बताता हूँ मैं। देखिए इसका नाम है ये आस्थाकाइन डीएक्स। ये सर्दी खांसी के लिए बहुत लाभदायक है। और इसी सायरप को इसकी एक्सपायरी डेट है 9/2021 को बनी थी और एक्सपायरी डेट है 8/2023 तक। तो बहुत अच्छी सायरप है ये। बैक कैमरे से बताता हूँ मैं अभी, क्योंकि ये सामने से दिख नहीं रहा है बराबर। तो चलो मेरे यूट्यूब चैनल पे बने रहे और अच्छे डिप में बताऊंगा अभी आगे साथियों। तो ये सायरप है, अभी नाम अच्छे से दिख रहा होगा आपको, आस्थाकाइन डीएक्स नाम लिखा है और इसके ऊपर एक्सपायरी डेट भी लिखी हुई है। वो है ये देखो। तो इसमें साइन फार्मेसी सिस्टम में बताऊंगा तो समझ में नहीं आएगा तुमको कि ड्रग्स क्या है। तो ये हाइड्रोक्रोमाइट और मतलब अच्छी हाइड्रोक्लोराइड ने है सायरप, बहुत अच्छी चलती है। तो इसको देखना, मैनकाइंड की है कंपनी और अच्छा आएगी। तो आप कभी भी और ज़्यादा डिस्कस में जानना चाहते हैं तो मेरे डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर डाला हुआ है, तो वो ज़रूर चेक करें। और जो जो इसको पहले पी चुके हैं वो भी बताए कि कैसी क्या है, अच्छी है कि नहीं है करके। ये सायरप है, इसका ड्रग्स है, साइंस में वो फार्मासिस्ट में बोलते हैं। और दवाई कौन कौन सी मिली हुई है, ये हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफॉर्माइस, मेल्टोर, मेनुलेट एंड फेनोलोफ्राइन और हाइड्रोक्लोराइड सायरप है ये। तो बहुत अच्छी सायरप है, तो देखना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और ये और आगे बताता हूँ मैं बैक कैमरे से। हाँ तो साथियों, ये बताना कि कैसा क्या रहा है और कैसी लगे। जो जो पिए हैं पहले से वो भी बताना कि सायरप कैसी क्या है। ये सायरप है, इसकी एमआरपी है 87 रुपये। ये कंपनी रेट है, इसको मतलब डिस्काउंट करके देते हैं कुछ। ये मैनकाइंड कंपनी की है और बहुत ही अच्छी है। तो बताना दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें मेरे यूट्यूब चैनल को। और कैसा लगा ये वीडियो तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तो बस यही साथियों।